بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أكثر ذكر حازم اللذات يعني الموت اور کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ قابل احترام دینی بھائی اور عزیزوں، ہمارے دنیا میں آنے کی بھی پابندی ہے اور ہمارے دنیا سے جانے کی بھی پابندی ہے۔ دنیا میں آنے کا نام ولادت ہے، جسے پیدائش کہا جاتا ہے، اور دنیا سے جانے کا نام موت ہے، جسے انتقال کہا جاتا ہے۔ تو نہ ہم اپنے مرضی سے دنیا میں آئے ہیں اور نہ اپنے مرضی سے ہم دنیا سے جا سکتے ہیں۔ دنیا میں آئے ہیں تو بھی اللہ ہی کے حکم سے آئے ہیں، اور دنیا سے جائیں گے موت کی شکل میں تو بھی اللہ ہی کے حکم سے جائیں گے۔ اور موت ایک ایسی حقیقت ہے جس میں نہ کسی کا کوئی اختلاف ہے، نہ کبھی کسی نے اس کا انکار کیا ہے۔ انکار کرنے والوں نے خدا کا انکار کیا ہے، انکار کرنے والوں نے فرشتوں کا انکار کیا ہے، اور انکار کرنے والوں نے پیغمبروں کا انکار کیا ہے، اور انکار کرنے والوں نے جنت اور دوزخ کا انکار کیا ہے، قرآن پاک کا انکار کیا ہے، لیکن پوری دنیا میں جب سے دنیا بنی ہے آج تک کسی نے بھی موت کا انکار نہیں کیا ہے۔ ایک ایسی اٹل حقیقت ہے موت، جس سے دنیا کے ہر انسان کو واسطہ پڑتا ہے، اور دنیا کے ہر انسان کو اس راستے سے گزرنا ہے جسے موت کہا جاتا ہے۔ ایسا کڑوا گھونٹ ہے موت، ہم چاہیں نہ چاہیں لیکن پینا ہر ایک کو ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ مرحلہ وہ موقع ہم سب کے لیے آسان فرمائے۔ محترم بزرگوں اور دوستو، ہماری ہر سانس ہماری عمر کو کم کر رہی ہے، اور ہمارا اٹھنے والا ہر قدم ہم کو قبر سے قریب کر رہا ہے۔ اسی لیے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، کہ تم میں عقل مند آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کا محاسبہ کرتا رہے اور اپنے مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے عمل کرتا رہے۔ ظاہر ہے مرنے کے بعد جو زندگی ہے، لامحدود زندگی جس کا اختتام نہیں ہے، دنیا کی ابتدا بھی ہے اور انتہا بھی ہے۔ آخرت کی ابتدا تو ہے لیکن انتہا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے کی بڑی اہم ہدایات بیان فرمائی ہیں کہ جب انسان مر جاتا ہے، مرنے کے بعد اسے کن مراحل سے گزرنا پڑے گا اور کیا کیا چیزیں اس کے سامنے آنے والی ہیں، سوائے اللہ کے کسی کو نہیں معلوم، اور اللہ کے بتلانے سے پیغمبروں کو معلوم ہوتی ہیں۔ اور وہ چیزیں مرنے کے بعد کن کن مراحل سے گزرنا ہے اور کن کن چیزوں سے سابقہ پڑھنے والا ہے، اللہ کے بتلانے سے پیغمبروں کو معلوم ہوا، اور پیغمبروں نے اپنی اپنی امتوں کو بتلایا۔ چونکہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور آپ کے بعد اب قیامت تک کوئی پیغمبر، کوئی نبی، کوئی رسول دنیا میں آنے والا نہیں ہے، اس لیے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مرنے کے بعد کے سارے مراحل کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے، بڑی تفصیل کے ساتھ۔ اس لیے کبھی ہم اکیلے میں بیٹھ کر اپنے نفس کا محاسبہ کرتے رہے، اور کبھی کبھار اکیلے میں بیٹھ کر کسی مسجد کے کونے میں بیٹھ کر، اور اپنے گھر کی کسی کونے میں بیٹھ کر، اور کبھی اپنے بستر پر بیٹھ کر سونے سے پہلے موت کا تصور کریں۔ ہم تو دیکھتے ہیں جنازے کیسے لوگوں کے تیار کیے جاتے ہیں، کیسے ان کو لے جایا جاتا ہے، کیسے انہیں نہلایا جاتا ہے، کیسے انہیں دفن کیا جاتا ہے، یہ تو ہم آنکھوں سے دیکھتے ہیں، لیکن کبھی اکیلے میں بیٹھ کر تصور کریں کہ جب مجھے موت آئے گی، نہ جانے میری موت کیسے واقع ہوگی، کہاں ہوگی، پتہ نہیں مجھے کلمہ بھی نصیب ہوگا یا نہیں ہوگا، مرتے وقت میرے قریب کوئی رہے گا یا نہیں رہے گا، کس حال میں کس جگہ مجھے موت آئے گی، سوچیں۔ اور میں مر جاؤں گا تو مرنے کے بعد
लोग कैंची से कतर कर मेरे कपड़े निकालेंगे, मैं ना हाथ हिला सकूंगा ना पैर हिला सकूंगा, ना मैं अपनी तकलीफ का इजहार कर सकूंगा ना अपनी खुशी में दूसरों को बता सकूंगा। लोग जिधर चाहे मुझे मोड़ सकेंगे लेकिन मैं आज खुद कहीं मोड़ नहीं सकूंगा। फिर लोग मुझे पानी नहलाएंगे और लोग मुझे कफन पहनाएंगे और कफन पहनाने के बाद घर के सारे लोग रो रहे होंगे, तमाम लोगों के दरमियान से मुझे उठाकर ले जाया जाएगा और ना मैं चल सकूंगा ना बोल सकूंगा। लोग अपने कांधों पर बारी बारी सवार करके मुझे कब्रिस्तान तक ले जाएंगे, मेरी जनाजे की नमाज पढ़ी जाएगी, सब लोग मुझे देखेंगे, मैं किसी को देख नहीं सकूंगा। फिर मेरे लिए कब्र खोदी जाएगी और मनो मिट्टी के नीचे मुझे दफन किया जाएगा, ना वहां पर कोई लाइट का इंतजाम है और ना वहां पर कोई दिल लगाने वाला मौजूद है, ना अपनी तकलीफ किसी को वहां बताई जा सकेगी और ना कोई राहत का इंतजाम वहां पर होगा। दुनिया में कोई कीड़ा मकोड़ा नजर आता है तो आदमी उछल जाता है, लेकिन कब्र के उस तारीकी में ऊपर मनो मिट्टी होगी और कब्र में हमें सुला दिया जाएगा, तो उस वक्त मेरा क्या बनेगा, उस वक्त मेरा क्या हाल होगा और मैं अकेला तन्हे तन्हा मनो मिट्टी के नीचे में कैसे कयामत तक रह पाऊंगा, उसको कभी सोचे तो उसे। जब आदमी इसका मौत का तसव्वुर करता है तो बाज अहादीस मुबारका में है कि मौत का तसव्वुर करने की वजह से, मौत का ध्यान और मौत का तसव्वुर इंसान को अल्लाह की बंदगी पर और इताअत और फरमाबरदारी पर यह नसीहत उसे मजबूर करती है। और ये मौत का तसव्वुर और मौत का ध्यान गुनाहों से उसे बचाता है, इसलिए मौत को सोचना चाहिए, मौत का तसव्वुर करना चाहिए। इसीलिए पैगंबर इस्लाम अलैहि सलाम फरमाते हैं कि लोगों अक्सिरु जिक्र हाजिम लज्जात, ए लोगों लज्जतों को खत्म करने वाली चीज मौत को बड़ी कसरत के साथ याद करो। आप अलैहि सलाम ने एक मरतबा फरमाया कि लोगों जैसे लोहे को जंग लग जाता है, इसी तरीके से इंसान के दिलों को भी जंग लग जाता है। जैसे लोहे को जंग लगता है इसी तरीके से इंसानों के दिलों को भी जंग लग जाता है। हजरत साहबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इंसानों के दिलों को जंग लग जाता है तो इंसानों के दिलों से जंग को दूर करने की क्या कैफियत है, कैसे जंग को दूर किया जाएगा? चूंकि लोहे को जंग लग जाता है तो आग की भट्टी लोहे के जंग को खत्म कर देती है, दूर कर देती है, लेकिन इंसानों के दिलों को जो जंग लग जाता है वो कैसे दूर होगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इंसानों के दिलों को जो जंग लग जाता है वो दो चीजों की वजह से खत्म हो जाता है, दो चीजों की वजह से। आप अलैहि सलाम फरमाया कि एक चीज है अल्लाह का बाबरकत कलाम कुरान की तिलावत से दिलों का जंग दूर हो जाता है, और दूसरी चीज फरमाया आप अलैहि सलाम ने मौत की याद। जो आदमी जिस कदर अल्लाह के बाबरकत कलाम कुरान की तिलावत करेगा और जो आदमी जिस कदर अपने मौत को कसरत से याद करेगा उसका दिल साफ मुजक्का व मुसफ़ा होगा। और ये मौत को याद करने की वजह से और कुरान करीम की तिलावत की वजह से आदमी बहुत सारे खैर के काम कर सकेगा और बहुत सारे गुनाहों से अपने आप को बचा सकेगा। इंतकाल करना जो कहा जाता है असल में वो मुंतकिल होना है, हम दुनिया से आखिरत की तरफ कब्र की तरफ मुंतकिल होते हैं, जिसे आलम बरजक कहा जाता है। आलम कई है, एक है आलम अरवाह, यानी जहां पर सारे इंसानों की रूहें जहां पर जमा थी और हैं, हमारी भी रूह वहीं जमा थी और एक एक से वहीं से रूहें मां के पेट में मुंतकिल होती है। जब बच्चा इस्तकरार पाता है तो वहीं से रूहें एक एक से आती हैं, जिसको आलम अरवा कहा जाता है। एक जगह सारे इंसानों की रूहें जमा रहती हैं, वो है आलम अरवा। वहां से मुंतकिल होते हैं हम आलम दुनिया में, यहां अल्लाह ताला की हिदायत पर
और अल्लाह ताला के हुक्म पर जितने दिन रहना हमारा दुनिया में मुकद्दर होता है उतने दिन यहां पर हम रहते हैं, फिर इस दुनिया से भी हमें मुंतकिल होना है, और दुनिया से मुंतकिल होने को इंतकाल कहा जाता है। कहां मुंतकिल होते हैं? कब्र में मुंतकिल होते हैं, फिर कब्र से मुंतकिल होंगे आलम आखिरत की तरफ, ये तीसरा आलम है, और आखिरत के बाद फिर आखिर दो आलम हैं, एक तो जहन्नम है, दूसरे दोज़ख़ है, और उसका फैसला होगा हमारे दुनिया के आमाल पर, जैसे हमने दुनिया में आमाल किए थे अच्छे हैं तो जन्नत, और जन्नत की लाजवाल नेमतें, खुदा ना करे अगर हमसे बुरे आमाल हो गए हैं तो फिर जहन्नम, और जहन्नम के खौफनाक अजाबात, अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। तो बहरहाल इंतकाल करना वो मुंतकिल होने से है कि दुनिया से हम आलम बरज़ख में कब्र की तरफ मुंतकिल होते हैं, और ये जिंदगी के आखिरी दिन बड़े कठिन होते हैं, आसानी से किसी की रूह नहीं निकलती, बड़ी तकलीफ से आदमी दो चार होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक जमाना है और आप अलैहिस्सलाम की जिंदगी के आखिरी दिन चल रहे हैं, हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला ना हाजिर होती हैं और अपने बाप को देखती हैं कि आखिरी सांसें चल रही हैं, आखिरी लम्हात हैं, आखिरी घड़ी और आखिरी घंटा है, बेटी से रहा नहीं जाता, और बेटी की जुबान से अल्फाज निकल जाते हैं कि वाह अब्बा, हाय मेरे अब्बा की तकलीफ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके फरमा कि बेटी फातिमा, ये तेरे बाप की जिंदगी की आखिरी तकलीफ है, इसके बाद कभी तेरे बाप को तकलीफ नहीं होगी। और फिर आप अलैहिस्सलाम लेटे हुए हैं और आप अलैहिस्सलाम का मुबारक सर हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला की गोद में रखा हुआ है, और आप अलैहिस्सलाम के बाजू में एक बर्तन एक प्याला रखा हुआ जिसमें पानी है, बार बार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुबारक हाथ उस पानी के बर्तन में डालते हैं और अपने चेहरे पर मल लेते हैं। इस कदर तकलीफ, एक पैगंबर को इतनी तकलीफ होती है मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, तो मेरी और आपकी क्या हालत होगी। इसलिए हमेशा अल्लाह ताला से दुआ करना चाहिए, और उन दुआ में यह अल्फाज जरूर शामिल होना चाहिए कि ऐ अल्लाह मौत की तकलीफ में आसानी फरमा, बल्कि थोड़ा फासले पर खड़े होकर कलीमे की तलकीन करें और खुद पढ़ें। तलकीन करने का मतलब यहां पर यह है कि खुद पढ़ें, मरने वाले को पढ़ो ये कहने से मना किया गया है कि वह शदीद तकलीफ में होता है, खुदा न करे अगर आपके पढ़ो कहने पर अगर न कह दे तो फिर उसकी अगली मंजिल उसके लिए बड़ी मुश्किल हो गई है। इसलिए कि आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिसके जुबान से निकले हुए पहले कलिमात कलिमे तैयबा हो और जिसके जिंदगी का आखिरी कलिमा कलिमे तैयबा हो वो जन्नती है। लेकिन आमतौर पर होता यह है कि जब आदमी मर रहा होता है निजा की हालत होती है तो मुख्तलिफ लोग आने वाले यही पूछते हैं कैसी तकलीफ है आपकी, पहचाना है मुझे आपने नहीं पहचाना, किस तकलीफ में है, क्या महसूस हो रहा है आपको, देखो ये कौन आया हुआ है, देखो ये भांजा है, ये बहन है, ये बीवी है, मैं आपका बेटा हूं, मैं आपकी बेटी हूं, जाने इस तरीके से गुफ्तगू करते हैं, मना किया गया है। तकलीफ के आलम में हो, निजा की कैफियत हो तो थोड़े फासले पर खड़े होकर किसी कदर जोर से कलिमे तैयबा पढ़ा जाए कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, एक मरतबा भी आपका सुनकर अगर मरने वाला पढ़ दे तो नजात पालेगा, कामयाब होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना है, आप अलैहि सलाम ने एक अंसारी सहाबी जिनकी जिंदगी के आखिरी सांसें चल रही थी, आप अलैहि सलाम मिजाज कुर्सी के लिए हाजिर हुए, आपने देखा कि मलिकुल मौत हजरत इजराइल वो अंसारी सहाबी के सरहाने खड़े हैं, तो आप अलैहि सलाम फरमाए कि इजराइल नरमी का मामला करना, कि मरने वाले के साथ में नरमी का मामला करना। तो मलिकुल मौत ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हर मोमिन के साथ नरमी ही का मामला करता हूं, और मैं दिन में रोजाना हर इंसान को 5 मरतबा देखता हूं, हर इंसान को, और गोया के सारे दुनिया के इंसान
मलिकल मौत के सामने ऐसे हैं जैसे हमारे हथेली में चंद गेहूं के दाने हों। हथेली में रखे हुए गेहूं के दाने हम गिन भी सकते हैं और अपने निगाहों से भी शुमार कर सकते हैं। हर दाना मुंतशिर बिखरा हुआ होता है। कितनी तो मलिकल मौत के सामने पूरे दुनिया के इंसान ऐसे हैं जैसे मेरे आपके हथेली में गेहूं के चंद दाने। रोजाना मलिकल मौत 5 मरतबा हर इंसान को देखते हैं और मलिकल मौत कहते हैं कि मैं हर एक को जानता हूं, छोटे को, बड़े को, शहर में रहने वाले को और देहात में रहने वाले को, हर मर्द को, हर औरत को, हर बच्चे को, हर एक को मैं पहचानता हूं। लेकिन फिर मलिकल मौत ने कहा कि ए नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो कुछ है सब कुछ अल्लाह के मर्जी से है, लेकिन मैं अपने मर्जी से एक मच्छर को मारना चाहूं तो भी नहीं मार सकता जब तक कि अल्लाह की इजाजत ना हो जाए। तो जब अल्लाह का हुक्म होता है तब हजरत इज़राइल मलिकुल मौत पहुंचकर उसकी रूह कब्ज करते। रूह कैसे कब्ज की जाती है, क्या मंजर होता है उसका, अहादीस मुबारक में इस सिलसिले के अंदर बड़ी खबरें आई हैं, बड़ी बातें आई हैं कि मरने वाला इंसान अगर मोमिन है, नेक है, साले है, शरीफ है और शरीयत और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाला है तो सिर्फ मलिकल मौत की असल शक्ल देख लेना ही उसके लिए बड़ी नेमत शुमार होता। इतना खूबसूरत और इतना ज्यादा मुअत्तर खुशबूदार शक्ल के अंदर मलिकल मौत उस मोमिन नेक आदमी को रूह कब्ज करने के लिए आते। और जो आदमी काफिर होता है, मुशरिक होता है, बदअमल होता है, बदकिरदार होता है, गुनाहगार होता है, फासिक और फाजिर होता है, और ऐसे आदमी के लिए जो मलिकल मौत रूह कब्ज करने के लिए आते हैं, जिस शक्ल में आते हैं, कोई दूसरा आजाब उसे न हो, सिर्फ मलिकल मौत की असल शक्ल देख लेना ही इसके लिए सबसे बड़ा अजाब है। कि मुंह से आग निकल रही होती है, दो हैकल ऊंचा कूड़ा, यानी कि मलिकल मौत इस कैफियत में आकर उसकी रूह कब्ज करता है। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत पर। एक साहब ने घर में अपने कुत्ता पाल रखा, उन्हें सुन रखा था कि जिस घर में कुत्ता होता है उस घर में फरिश्ते नहीं आते और चाहते थे कि मैं लंबी जिंदगी गुजारूंगा और मैं अपने घर में सुकून से रहूंगा और कोई फरिश्ता मेरे घर नहीं आएगा तो फरिश्ता मलिकुल मौत भी फरिश्ता है, वो भी मेरे घर नहीं आ सके चूंकि मेरे घर में कुत्ता है। इस डर से, उन्होंने मौत के डर से घर में कुत्ता पाल लिया कि मुझे लंबी जिंदगी गुजारना है। दारुल देवबंद के मोहतमीम हजरत मौलाना कारी तय्यब साहब रहमतुल्लाह अलैह को इत्तला हुई कि फला शख्स ने जो है मौत के डर से कुत्ता पाल रखा है कि मेरे घर को फरिश्ता नहीं आएगा कि मेरे घर में कुत्ता है तो फिर मैं लंबी जिंदगी गुजार सकूंगा। तो दारुल देवबंद के मोहतमीम हजरत मौलाना कारी मोहम्मद तय्यब साहब रहमतुल्लाह ने लिखा है और उन्होंने फरमाया था अपने जिंदगी के अंदर कि अब उसके घर में कुत्ता पालने की वजह से रहमत के फरिश्ते नहीं आएंगे और इंसानों की रूह कब्ज करने वाले फरिश्ते नहीं आएंगे बल्कि अब उसके घर में कुत्तों की रूह कब्ज करने वाले फरिश्ते आकर उसकी जान कब्ज करें। इसलिए मना किया गया है कि कोई बाहर से तो मुसलमान होने के अपने घर में कुत्ता ना पाले कि कुत्ता पालने की वजह से घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। एक आम मिजाज हो गया कुत्ता पालने का आज। ईसाइयों की तरह, यहूदियों की तरह और गैर मुस्लिमों की तरह कुत्ता पालने का रिवाज मुसलमानों में भी आम हो रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि कुत्ता पालने से, लेकिन सिर्फ 3 लोगों को कुत्ता पालने की इजाजत है। एक वो काश्तकार, खेती बाड़ी करने वाला अपने खेती की हिफाजत के लिए कुत्ता पाल सकता है। दूसरा, किसी के पास जानवर हो, मवेशी हो तो अपने जानवरों की हिफाजत के लिए कुत्ता पाल सकता है। और तीसरा, कोई आदमी शिकार का शौकीन है तो शिकार के लिए कुत्ता पाल सकता है।
लेकिन आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इन तीन चीजों के अलावा किसी मकसद के बगैर अगर कोई मुसलमान होकर कुत्ता पालेगा तो रोजाना उसकी नेकियों में से एक किरात नेकियां कम हो जाए। कुत्ता पालने की वजह से उस कुत्ता पालने वाले की नेकियों में से एक किरात नेकियां कम होती चली जाए। एक किरात किसे कहा जाता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई मुसलमान किसी के जनाजे में शरीक हो जाए और दफन तक साथ रहे तो उसे दो किरात सवाब मिलता है, और अगर कोई सिर्फ नमाज जनाजा तक शरीक रहे तो उसे एक किरात सवाब मिलता है। तो अंदाजा लगाइए कुत्ता पालने वाले के नेकियों में से कितनी बड़ी नेकियां रोजाना कम होती चली जाती। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमा। तो बहरहाल मौत से कोई आदमी बच नहीं सकता। दुनिया में आने की भी हम पाबंद हैं और दुनिया से जाने की भी हम पाबंद हैं, लेकिन किसको कब कहां किस हाल में मौत आएगी अल्लाह ही बेहतर जाने। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी जिंदगी साफ सुथरी जिंदगी गुजारें, किसी का हक अपने से मुतालिक ना रखें, किसी के हक तलफी ना करें, किसी पर जुल्म ज्यादती ना करें। जो लोग किसी की हक तलफी करते हैं और दूसरों को जुल्म ज्यादती करके दुनिया से रुखसत हो जाते हैं तो कयामत के दिन उनको अपनी नेकियां तकसीम कर देना पड़ेंगी, यहां तक कि लोग दावेदार रहेंगे और इसके पास नेकियां नहीं होंगी, आखिर में लोगों के गुनाह इसके ऊपर डाले जाएंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरी उम्मत का सबसे बड़ा मुफलिस यह आदमी है जो अपनी नेकियां दूसरों को तकसीम कर दे और दूसरों के गुनाहों को लेकर जहन्नम में चला जाए और इसकी नेकियों को लेकर लोग दूसरे जन्नत में चले जाएं। इसलिए कोशिश इस बात की जानी चाहिए कि साफ सुथरी जिंदगी गुजारे, अल्लाह के हुकूक का भी लिहाज रखें और साथ ही साथ बंदों के हुकूक का भी ख्याल रखें। कभी किसी की हक तलफी ना करें, ना अल्लाह की, ना रसूलुल्लाह की, ना मां बाप की, ना बहन भाइयों की, ना बीवी बच्चों की। सबके हक हैं, सबके हुकूक हैं, कभी किसी की हक तलफी ना होने दो। तुम कयामत के दिन बड़ा खुशोखुर्रम होगा। कुरान मजीद की जो आयत मुबारक मैंने तिलावत की है, अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह आले इमरान के चौथे पारे की आयत, अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल्लु नफ्सिन दाइकतुल मौत, हर इंसान को मौत का मजा चखना है, कोई मौत से बच नहीं सकता। वइन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, और बेशक तुमको क़ियामत के दिन तुम्हारा पूरा पूरा अजर सवाब दे दिया जाएगा। कभी ऐसा नहीं होगा कि आपने कोई जर्रा बराबर दुनिया में कोई नेकी की होगी और आपको उसका सवाब न दिया जाए, ऐसा नहीं होगा, बल्कि पूरा पूरा अगर सवाब दिया जाएगा कयामत के। फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जिसको दोज़ख से बचा लिया गया, वो उदखिलल जन्ना, और जिसको जन्नत में दाखिल किया गया, फकद फाज, वो आदमी तो कामयाब हो गया, वो आदमी तो कामयाब हो गया। और सूरह रहमान की आयत है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, हर चीज को फना होना है, सिर्फ एक अल्लाह की जात बाकी रहने वाली है। चुनांचे जितने इंसान, जितने जानदार, जितने हैवान दुनिया के अंदर, सबको मरना है। और कयामत का दिन होगा, कयामत के दिन फरिश्तों को तक मौत आ जाए। हजरत जिब्राइल, हजरत इज़राइल, हजरत मिकाइल और यहां तक के मलिकुल मौत को खुद मौत दे दी जाए, कोई दुनिया में जिंदा नहीं रहेगा। अल्लाह तबारक व ताला ऐलान फरमाएंगे लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाहत है, कहां है दुनिया में अपने बादशाहत का दावा करने वाले, और कहां हैं लोग जो अपने आप पर बड़ा घमंड किया करते थे और इतराते थे। लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाहत हो, लेकिन जवाब देने वाला कोई भी नहीं होगा, सब मौत के घाट उतरे हुए होंगे। अल्लाह ताला खुद ही फरमाएंगे लिल्लाहिल वाहिदुल कहार, उसे एक जबरदस्त
अल्लाह की बादशाहत है, उसी की हुकूमत, जिसका कोई शरीक नहीं। उसके बाद मैदान महशर बपा होगी और सारे इंसानों के आमाल तोले जाएंगे और आमाल के तुलने पर ही उनका हिस्सा आने के उनके हक में फैसला होगा। जिसके नेकियां ज्यादा होंगी कामयाबी का ऐलान होगा, और जिसकी बुराइयों का वजन ज्यादा होगा उसकी नाकामी का ऐलान होगा। सब जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे और सब जहन्नमी जहन्नम में दाखिल होंगे। तो उस मौके पर अल्लाह तबारक व ताला ऐलान फरमा देंगे, लोगों जो जहां है वहीं रहो, यानी जन्नती जन्नत में और जहन्नमी जहन्नम में। अब किसी को मौत नहीं आएगी, खुद अल्लाह तबारक व ताला, हालांकि मौत एक कैफियत का नाम है, मौत एक कैफियत का नाम है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला कयामत के दिन इस कुछ भी मुजस्सम शक्ल में, एक मेंढे की शक्ल में फुलसरात के पास लाकर जुबह करवा देंगे, ताकि सब लोग ये मंजर देख ले कि जो जहां है वही रहेगा, जन्नती जन्नत में, जहन्नमी जहन्नम में। अब मौत को खुद जुबह कर दिया गया एक मेंढे की शक्ल के अंदर, अब किसी को मौत आने वाली नहीं। एक ऐसी हकीकत मौत जिससे हम में से हर एक को दो चार होना है। मौत से पहले अपनी मौत की तैयारी कर ले। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की साहिबजादी हजरत फातिमतु ज़हरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा, जब उनका इंतकाल हो गया और उनका जनाजा कब्र के करीब रखा गया, तो हुजूर के एक सहाबी हजरत अबू ज़र उनका नाम है, कब्र से कलाम करने लगे, बात करने लगे, कब्र जानती है आज तुझे, यानी किसको तेरे हवाले किया जाने वाला है। सैयदुल कौनैन पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हैं, शेरे खुदा हैदर कर्रार अली मुर्तजा की बीवी हैं वो, और हसनैन की वालिदा हैं वो, और जन्नत की औरतों के सरदार फातिमत बीबी फातिमत जहरा हैं वो। तो अल्लाह तबारक व ताला ने कब्र को गोयाई अता की और कब्र से ये आवाज आई कि ये मकाम किसी के हसब नसब को बयान करने का नहीं है, यानी किसी के खानदान को बयान करने का ये मौका नहीं है, यानी कब्र में किसी के हसब नसब को खानदान को नहीं देखा जाता कि पैगंबर की बेटी है या जन्नत की औरतों के सरदार है, कौन है कि वो यहां नहीं देखा जाता, बल्कि यहां पर ईमान और आमाल देखे जाते हैं। इसलिए भाइयों अपने आमाल को भी शरीयत और सुन्नत के तराजों में तोल तोल कर करने की कोशिश करें। हर अमल अपनी मर्जी में जैसा चाहे वैसा न करें। बहुत सारे लोग सफे अव्वल के नमाजी होते हैं लेकिन उनका अमल जिंदगी का शरीयत और सुन्नत के मुताबिक नहीं होता, किसी के सुनने को तैयार नहीं होते, किसी के मानने को तैयार नहीं होते, जिसकी वजह से उनके सारे आमाल कयामत के अकारब चले जाएंगे। वही अमल अल्लाह ताला के बारगाह में काबिल कबूल होगा जो शरीयत और सुन्नत के मुताबिक होगा। मगरिब की नमाज 3 रकात फर्ज है लेकिन आप 5 पढ़ना चाहें, आपकी नमाजी नहीं होगी, उल्टा गुनाहगार होंगे आप। 3 पढ़नी है तो 3 ही पढ़ेंगे तो वह काबिल कबूल है, 3 की जगह 4 और 4 की जगह 5 पढ़ेंगे तो ना नमाज कबूल होगी ना उस पर कोई अजर सवाब होगा, बल्कि 3 रकात के बजाय 5 रकात पढ़ने का गुना होगा। शरीयत और सुन्नत यह है कि 3 रकात पढ़ी जाए। तो जिंदगी का हर अमल शरीयत और सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए। अगर हमें मालूम हो तो ठीक है, ना हो तो शरीयत और सुन्नत को देखना चाहिए, शरीयत और सुन्नत को पढ़ना चाहिए। अगर इतना भी मौका ना हो तो शरीयत और सुन्नत के जानने वालों से मालूम करना चाहिए, पूछना चाहिए। पूछने में कोई शर्म कोई आल नहीं होना चाहिए, लेकिन मनमानी दीन के अंदर नहीं। मनमानी करेंगे तो फिर कयामत के दिन वो अफसोस होगा जिसके तलाफी की कोई शक्ल नहीं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी मौत से पहले मौत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए, और जब मौत आए तो अल्लाह पाक हम सब की जुबान कलमे तैयबा जारी व सारी फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह।